हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एजुकेशन पॉइंट चैनल में। और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी पोस्ट कोड 2 का टाइपिंग टेस्ट, जो कि 29 सितंबर 2018 को ख़त्म हो चुका है। वो टाइपिंग टेस्ट ख़त्म होने के बाद जो आपकी सबसे भरोसेमंद संभावित कट ऑफ होने वाली है, उससे रिलेटेड हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। एक एक पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा कि आखिर ये कट ऑफ मैंने क्यों बनाई है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइएगा दोस्तों, ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आप तक डायरेक्टली ऐसे ही पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने लिखा है कि जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसका लेवल जो था, यानी टाइपिंग टेस्ट का लेवल जो था वो इजी टू मॉडरेट था, यानी इसको हार्ड लेवल कह ही नहीं सकते हैं टाइपिंग का। और सभी शिफ्ट में हिंदी और इंग्लिश के जो टाइपिंग के मैटर आए थे वो लगभग एक समान थे, यानी सभी लोगों के जितने भी शिफ्ट हुए थे वो सभी के हिंदी और इंग्लिश के मैटर एक समान थे, लगभग इजी टू मॉडरेट। किसी भी शिफ्ट के टाइपिंग मैटर में बहुत ज़्यादा पंक्चुएशंस का यूज़ नहीं हुआ था। जब बहुत ज़्यादा पंक्चुएशन का यूज़ होता है तो भी इसमें मिस्टेक होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पंक्चुएशन का यूज़ नहीं हुआ था। आगे बात कर लेते हैं। और आप सभी के कमेंट्स को ध्यान में रखते हुए एक बात कही जा सकती है कि ज़्यादातर अभ्यर्थियों ने दिए गए प्रश्न पत्र के सभी शब्दों को आसानी से टाइप कर लिया था। ऐसा कोई शब्द नहीं मिला जिसमें किसी को बहुत कुछ खास दिक्कत हुई हो या इस तरह की। तो इसलिए ये कहा जा सकता है कि सभी लोगों ने, लगभग सभी लोगों ने सभी शब्दों को अच्छे से टाइप कर लिया था, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हुई थी। अगला पॉइंट है कि बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने दिए गए पैसेज को एक बार पूर्ण करके दोबारा भी कुछ शब्दों को टाइप किया। तो बहुत सारे लोगों का कमेंट मैंने पढ़ा है कि जिसमें उन्होंने रिप्लाई दिया कि पूरा पैसेज उन्होंने टाइप कर लिया, उसके बाद दोबारा भी कुछ पैराग्राफ टाइप कर दिया। तो अच्छे अच्छे कमेंट्स देखने को मिले। और अंततः यह कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि ज़्यादातर अभ्यर्थियों की टाइपिंग बहुत अच्छी गई है। तो फाइनली एक रिजल्टेंट ये निकलता है कि जो टाइपिंग का अगर देखा जाए, सिर्फ टाइपिंग का, तो टाइपिंग सभी बच्चों की अच्छी गई है। कुछ लोगों की छोड़ दिया जाए तो लगभग टाइपिंग सभी लोगों की अच्छी गई है। इसलिए इसकी जो फाइनल कट ऑफ होने वाली है ग्रुप सी की, वो एक हाई कट ऑफ जाने वाली है। तो अगर ये जो मैंने लिखा है, अगर मान लिया जाए कि लगभग ज़्यादातर सामान्य वर्ग, अभी मैं सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों की बात कर रहा हूँ क्योंकि बाकी सभी लोगों की कट ऑफ सामान्य वर्ग यानी जनरल कैटेगरी से नीचे ही जाएगी। तो पहले जनरल कैटेगरी यानी सामान्य वर्ग की बात कर लेते हैं। अगर मान लीजिए कि सभी जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स जो हैं, ज़्यादातर अच्छे स्टूडेंट्स, उनके 84 से 88 के बीच में मार्क्स है रिटन में 84 से 88 के बीच में मार्क्स है। और इन अभ्यर्थियों के टाइपिंग में लगभग 40 से 44 मार्क्स आ रहे हैं। अब मान लीजिए 84 से 88 रिटन में है और 40 से 44 टाइपिंग में। तो ऐसी अगर कंडीशन बनती है तो अगर जो फर्स्ट मैंने लिखा है, अगर 84 नंबर है उसके रिटन में और 40 नंबर टाइपिंग में ले आए तो 124 नंबर। और वही 84 वाला ही स्टूडेंट है दूसरा कोई, अगर उसके 44 आ जाते हैं टाइपिंग में तो 128 नंबर, दोनों जोड़ने के बाद 150 में से। और फिर उसके बाद जो हाईएस्ट मैंने ले रखा है 88 वाला, तो 88 में जब 40 जोड़ेंगे तो 128, और 88 में जब 44 जोड़ेंगे यानी दूसरी कंडीशन जो है 44 नंबर, तो 132। यानी जो एक फाइनल कट ऑफ हम लोग कह सकते हैं वो 124 से 132 के बीच में ही एक एवरेज कट ऑफ होने वाली है जनरल कैंडिडेट्स के लिए। और इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए जो मैंने फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनाई है टाइपिंग एग्ज़ाम होने के बाद और आप लोगों के कमेंट्स को पढ़ने के बाद और रिटन प्लस टाइपिंग दोनों को जोड़ने के बाद, यानी 150 में से 100 नंबर का रिटन था और टाइपिंग 50 नंबर की, दोनों को जोड़ेंगे तो 150 में से जो कट ऑफ बनी है वो मेरे अकॉर्डिंग ये है। आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने खोल दिया है और जिसमें मैं पढ़ के सुना देता हूँ आपको। जनरल की 128 से 130, अगर जनरल का कोई अभ्यर्थी है जिसके 128 से 130 नंबर बन जा रहे हैं या इससे 1-2 नंबर कम है तो भी वो सुरक्षित है। फिलहाल 128 से 130 मेरे अकॉर्डिंग सबसे सेफ कट ऑफ रहेगी ग्रुप सी पेड अप्रेंटिस और जूनियर असिस्टेंट दोनों के लिए। ओबीसी की 126 से 128, एससी की 122 से 124, एसटी की कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा कम चली जाती है 110 से 114, फीमेल की कट ऑफ 115 से 120। सभी वर्ग की फीमेल कैंडिडेट 115 से 120, अगर इतने नंबर आ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सुरक्षित हैं। पीएच कैंडिडेट यानी फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट जो हैं वो 110 से 115, एक्स सर्विसमैन की 100 से 105। एक्स सर्विसमैन की पिछली बार वैकेंसी कुछ खाली रह गई थी, भर नहीं पाई थी। एक्स सर्विसमैन के कैंडिडेट
कैंडिडेट्स नहीं मिल पाते हैं तो एक्स सर्विसमैन की सबसे कम जाएगी कट ऑफ 100 से 105। आई होप कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। एजुकेशन पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आप तक डायरेक्टली ऐसे ही पहुँचता रहे। धन्यवाद दोस्तों।